लकी संधू जी बहुत कुछ किया जा रहा है बारे अमृतर दोष बड़े बड़े लग रहे हैं। पहले तो असली वाली गलते आने हैं को अपनी 12 बोर की एक हैगी है, उस तो 32 बोर बाद 12 बोर की होगी गन, 30 बोर की होगी, ये तीन तुहाडे अपने असले वाले लसेंसी सीगे जी। ये पोलिटिकल मसला है, इस मसले दे विच बहुत बड़ा आम आदमी पार्टी का लीडर है जिहड़ा पिछे है, जिन्हों कहा जाता है कि पंजाब नूं कंट्रोल करता है, तो हुण उहनूं पंजाब तो पिछे किया होया, उस लीडर का हाथ। फिर इन्ने वड्डे दोष पुलिस महकमे वल्लों किवें लग रहे हैं भाई? पता नहीं, बस जो हो रहा सरेआम तो कई हो रहा है, जिन्ना भी हो रहा है। जिहड़ी लड़की जसनीत कौर है उन्हें बारे सारे जानते भी किवें इंस्टाग्राम से लोगों ने अपने गलत वीडियोज अपलोड कर दी सी, लोगों नाल लैंदी सी, फिर फसा के कोई ना कोई जिवें उन्हां तों इह पैसिआं दी मंग करदे सी। सो होर भी बड़े खुलासे हुए ने, कुछ गैंगस्टर भी इनवॉल्व ने, कौशल चौधरी नाम का गैंगस्टर है कोई, उहदी भी इनवॉल्वमेंट दसी जाती है। ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦੇ ਲਿੰਕ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ, ਗੁਰਵੀਰ ਗਰਚੇ ਤੇ ਐਨਕਾਊਂਟਰ ਹੋਊਗਾ, ਤੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਾਊਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਵਕਤ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਿਖੇ 3 ਫਲੋਰ ਤੇ 18 ਨੰਬਰ ਕੋਰਟ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਆਨਰੇਬਲ ਜੱਜ ਰਾਜਕਰਨ ਦੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਬਾਹਰ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਸਰਵੋਤਮ ਸਿੰਘ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ CIA ਸਟਾਫ ਉਹਦਾ ਰਿਮਾਂਡ ਲੈ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਇਲੀਗਲ ਵੈਪਨਸ ਨੇ, ਨਜਾਇਜ਼ ਹਥਿਆਰ ਨੇ, ਉਹ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਲਰੇਡੀ 2 FIRs ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਵੋਤਮ ਸਿੰਘ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਥਾਣਾ ਮਾਲਟਾਊਨ ਵਿਖੇ 1 April ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ FIR 'ਚ ਨਾਮ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਹਨੇਵਾਲ ਵਿਖੇ 8 April ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ FIR ਦਰਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਮ ਸੈਕਟ 40 ਅੰਡਰ ਸੈਕਸ਼ਨ 30 ਆਮ ਸੈਕਟ ਦੀ 8 April ਨੂੰ ਸਾਹਨੇਵਾਲ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜੀ FIR ਦਰਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਰਵੋਤਮ ਸਿੰਘ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਕੁਝ ਬਰਾਮਦਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 2 ਸਾਥੀ ਹੋਰ ਨੇ, 2 ਸਾਥੀਆਂ ਸਣੇ ਅੱਜ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਰਾਜਕਰਨ ਦੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੇਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਇਸ ਵਕਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਦੇ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿੱਤਰ ਨੇ ਉਹ ਕੋਰਟ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਿਆ ਸਾਰੀਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਸਰਵੋਤਮ ਸਿੰਘ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਇੱਥੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ CIA ਸਟਾਫ ਆਮ ਸੈਕਟ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਮਾਂਡ ਲੈ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਨੇ ਅਮਰਿੰਦਰ, ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਅਮਰਿੰਦਰ ਦੋਸ਼ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸਲੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ 12 ਬੋਰ ਦੀ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ 32 ਬੋਰ ਦਾ ਰਿਵਾਲਵਰ 12 ਬੋਰ ਦੀ ਹੋਗੀ ਗਨ, 30 ਬੋਰ ਦੀ ਹੋਗੀ, ਇਹ ਤਿੰਨ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਅਸਲੇ ਵਾਲੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਸੀਗੇ ਜੀ? ਭਾਈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਅਸਲੇ ਸੀ, ਲੱਕੀ ਵੀਰੇ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ 12 ਬੋਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਆਲਰੇਡੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਸੀਗੀ, ਜਿਹੜੀ 30 ਬੋਰ ਦੀ ਅਤੇ ਪਿਸਟਲ ਆ ਉਹ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਰੀਨਿਊ ਸੀ, ਕੋਈ ਨਜਾਇਜ਼ ਰਟਣਾ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਅਸਲੇ ਸੀ। ਫਿਰ ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਮ ਕਾਨੂੰਨ ਐਕਟ 30 ਦੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਅੰਡਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ FIR ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਹਨੇਵਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 8 April ਨੂੰ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਰਿਮਾਂਡ ਮੰਗਦੀ ਪਈ ਹੈ ਵੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਅਸਲੇ, ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਅਸਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੀਗੇ? ਨਾ ਬਾਈ, ਕੋਈ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀਰੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਅਸਲੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਨਜਾਇਜ਼ ਅਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਿਤੋਂ ਦੀ ਬਰਾਮਦਗੀ ਹੋਈ ਹੋਵੇ? ਨਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਵੀਰੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਫਿਰ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਦੋਸ਼ ਪੁਲਿਸ ਮਹਿਕਮੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਆ? ਬਾਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਰੇਆਮ ਤਾਂ ਕਈ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੀਰੇ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਹੜੀ PS ਮਾਲਟਾਊਨ 'ਚ 1 April ਨੂੰ ਜੋ ਦਰਜ ਹੋਈ FIR 384-520 ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਯਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਸੀਗੀ ਜਸਨੀਤ ਕੌਰ ਨਾਲ, ਉਸ ਰਾਜਵੀਰ ਕੌਰ, ਜਸਨੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲਾਏ ਆ, ਦਿੱਤੇ ਆ, ਫਿਰ ਕਰੋੜਾ ਮੰਗੇ ਆ, ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਬਾਈ, ਕੋਈ ਯਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਬਾਈ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਰਾਜੀਨਾਮਾ ਕਰਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਜੀ। ਠੀਕ ਆ, ਜੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹਨੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਇਆ ਆ ਉਹਦਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਸਨੀਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਜੋ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਲਾਇਆ ਗੁਰਬੀਰ ਗਰਚਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਲੱਕੀ ਸੰਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਫਰੈਂਡਸ਼ਿਪ ਸੀਗੀ? ਹਾਂ ਬਾਈ, ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਦਾ ਪਿੰਡ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਸੀਗੇ ਬਾਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਸੀ ਜਸਨੀਤ ਦੇ ਨਾਲ ਰੌਲਾ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰਾ ਰਾਜੀਨਾਮਾ ਕਰਾਓ। ਫਿਰ ਇੱਕੋਦਮ ਅਮਰਿੰਦਰ ਕੀ ਕਾਰਨ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਅੱਛੇ ਆਪਣੇ ਗੁੱਡ ਬੁੱਕ ਸੀਗੇ ਇੱਕੋਦਮ ਬਾਅਦ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਏ ਦੂਜੇ ਦੇ? ਬਾਈ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਇਹਨੇ ਬਾਈ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਆਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਸਾਰਾ ਬਾਈ ਲਿਆ ਕੇ ਆਪਸ 'ਚ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰੌਲਾ ਸੀਗਾ ਬਾਈ, ਕੁੜੀ ਤੇ ਜੋ ਜਾਣੀ ਗੁਰਬੀਰ ਗਰਚੇ ਤੇ ਜਸਨੀਤ ਦਾ। ਹਾਂ ਬਾਈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਬਾਈ? ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਵੀ ਵੀਰੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕੁੜੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਰੇਪ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਬਾਈ ਮੇਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਸੌਰਟ ਆਊਟ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਈ ਜਦ ਇਹਨੇ ਕੁੜੀ ਤੇ ਬਲੈਕਮੇਲਿੰਗ ਦਾ ਪਰਚਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਦਕਿ ਆਪ
कुड़ी के नाले का सारे रिले सारा कुछ सारा जाके जा रहा है सारिया चीज़ा उन्हें नाल बई जब वे ब्लैकमेलिंग का कराया तो नाल भीरे का नाम बच्चे पवा के बई तुम वो छोड़ो तुम ये देखो भी जोड़ा परचा होया मोहाली होया बी पहला वो इंक्वायरी हो गई जी दो जगह तो इंक्वायरी हुई भीरे इनोसेंट कढ़िया गया वो ही सेम टू सेम परचा बई लिया के हूँ मॉडल टाउन दिता गया बस बई बाकी हूँ बी सू कोर्ट से सू बई इनवैसटीगेशन हुई जी एस पी नवरीत विरक जी ने की एस पी जल्ला साहब ने की जिद आप इनोसेंट पाए गए हैं बई हूँ उस तो फरदर हूँ आह परचे का चल रहा है इनवैसटीगेशन बई हूँ हूँ ये इनवैसटीगेशन करावे जोड़ा परचा है यदि भी हूँ बई आप कि सच्चाई है कहते भी लक्की संधु लिंक चंगे चंगे बदमाशा नाल ने कहते हैं कि उन्हें नॉर्थ अमेरिका अमरीका कनेडा तो फोन करवा के धमकियां दवाई गुरबीर गर्चे तेरे इनकाउंटर होगा तेरे परिवार को मारे जाऊ सब झूठ है बई ये सब झूठ है लक्की बई के जो लिंक है तो वो साढ़े हल्के गरीब लोगों का लिंक ने बई साढ़े हल्के जाके पुछो वह कोविड के जब कोई बाहर नहीं निकलता बई जब कोविड शुरू होया उस दिन तो लैके लक्की संधु का रिकॉर्ड चैक करो भी वो पहले दिन तो बई पहले दिन तो लोगों की सेवा कर रहा बस बई वो छवि खराब करने के लिए सारा कुछ किया जा रहा है गुरबीर गर्चे ने प्रूफ दिए कि मैंने व्हाट्सएप से फॉरन कंट्री के नंबर कोई भी बई तुम दसो किसी भी नंबर तो तुम फोन अपने आप लवा के कह दो भी मैंने इन्हें कहा ठीक है कि नहीं कि लक्की बीरे की बात साबित हो कि लक्की बीरे का कोई नंबर साबित हो किसी भी दूजे तीजे नंबर से लवा के मैं कह दिना जी मैंने गुरबीर गर्चे का कहना है कि जे लक्की संधु के लिंक ने वो जसनीत नाल ने इन्होंने एक दूजे फोन से इनकम टैक्स से जे कुछ इदा का होंगे तो अभी मोहाली इंक्वायरी चो क्यों निकलते जे साडा कुछ भी इदा का लेख कुछ हों मोहाली चो अं क्यों इनोसेंट पाए जाते मोहाली अं इनोसेंट पाए गए हैं बी जो परचे कोई पर अमृतसर जी पंजाब पुलिस ही है मोहाली भी पंजाब पुलिस लुधियाने भी पंजाब पुलिस है पंजाब पुलिस है फिर एक पंजाब पुलिस कित अफसर तुम छड़ते पे कितने फड़ते पे बस भाई ये हूँ तुम आप समझते हो फिर सारा कुछ पोलिटिकल चल रहा है बस अपने ओपोजिट भी होंगे अपनी पार्टी के बहुत ऐसे बंदे होंगे जिहड़े तुहानूं उत्ते जांदा नहीं देखना चाहते हैं हाँ सो मामले कई ने मुद्दे कई ने गल फिर आ जाती है कि दोष आरोप प्रत्यारोप की जी राजनीति है वह चलती रही हों सो कितना कितने वे वे दोष लगे है सर्वोत्तम सिंह लक्की संधु तो पोलिटिकल तां कह रहे हैं क्योंकि कांग्रेस के यूथ च चंगा कद रखते सी चंकी सह रखते सके अपने इलाके चंकी इन्हें एक इमेज सी किसी टाइम पर हूँ शायद वो इमेज काफ़ी इन केसों के करके इन इल्जामों के करके धूमल होंगी हुई नज़र आ रही है पर सच्चाई किन्नी है यह समा दसूगा यह तफ्ती दसूगी हरकमल जी हुण अपडेट की है जी गुरबीर गर्चे ने जो कंप्लेनेंट ने हुण उस केस दे विच लक्की संधु किन्ना होर फसदे होए नज़र आ रहे हैं देखो जी ये ना मैं जिवें तुसीं सारे जानते हो पहला जसनीत कौर की अरैसट हुई सी तो उन्होंने 7 दिन के रिमांड तो बाद 14 दिन का जुडिशियल कस्टडी भेजा गया हूँ जेल च ने उन्होंने बेल एप्लीकेशन भी ऑनरेबल कोर्ट ने डिकलाइन की है डिसमिस की है सो हुण इहदे नवीं अपडेट यह भी लक्की संधु नूं भी इसे ही 53 FIR दे विच अरैसट किया गया सी ते 2 दिन का पुलिस रिमांड भी मिलिया सी हुण उह पुलिस रिमांड अज खत्म हो गया ते अज उन्हां नूं 14 दिन दे जुडिशियल जिहड़ी कस्टडी दे विच भेजा गया जिवकी साहब गल करिए 1 अप्रैल का जिहड़ा केस है PS मॉलटाउन का उस च 120B 506 384 लगियां ने इह की हुंदा देखो जी जी 506 है क्रिमिनल इंटीमिडेशन है जी 420 है जी सॉरी 384 है एक्सटॉर्शन सो ये इन्होंने की गैंग बनाया हुआ सी एक्सटॉर्ट करते लोगों को पैसे लेंदे सी जिहड़ी लड़की जसनीत कौर है उन्हें बारे सारे जानते भी किवें इंस्टाग्राम से लोगों उन्हें अपने गलत वीडियोज़ अपलोड करती सी लोगों नाल लेंदी सी फिर फसा के कोई ना कोई जिवें उन्हां तों इह पैसे दी मंग करते सो होर भी बड़े खुलासे हुए हैं कुछ गैंगस्टर भी इनवॉल्व ने कौशल चौधरी नाम का गैंगस्टर है कोई उहदी भी इनवॉल्वमेंट दसी जाती है बट जिहड़ी कंप्लीट इनवैसटीगेशन रिपोर्ट है जी तो जो कोर्ट में वह पेश होगी अंडर सैक्शन 173 CRPC फिर पता लगेगा सारा 2 दिन पहले इन्होंने CI स्टाफ पुलिस ने पुलिस रिमांड से लिया अज हम रिमांड हाँ हूँ जुडिशियल रिमांड से चले गए जी पुलिस रिमांड अज खत्म हो गया तो अपने ड्यूटी मैजिस्ट्रेट की कोर्ट पेश किया गया ऑनरेबल जज साहब ने इन्होंने हम जुडिशियल कस्टडी तो जरा PS सानेवाल 8 अप्रैल में आर्म्स कमीशन के सैक्शन 30 के अंडर परचा दर्ज होया असले का की मामला हुआ 30 आर्म्स एक्ट वाले परचे के मेरी नॉलेज नहीं हाल तक पुलिस ने अरैसट किया पर मैं लगता वो भी फॉर्मल अरैसट एक बार पानी ही पेगी ठीक है हाँ सुनो कह सकते भी लक्की संधु शायद होर फसदे नजर आ रहे हैं देखो जिहड़े केस ने जी उह तां जो कानून ने अपना काम करना ही आ जिहड़े हुण FIR इन्हां दे लॉज ने उहनां FIR दे विच अरैसट तां पई पैणी पैणी आ जी हरी जी परसों 2 दिन का पुलिस रिमांड मिलिया सीगा सरोत्र सिंह लक्की संधु का अज मुड़ उहनां नूं हुण दुबारा अपडेट की आया उहदा अनफॉर्चुनेटली रिमांड बड़े कैजुअली कोर्ट्स दिंदियां इनफैक्ट इस केस दे विच पहलां ऑलरेडी एक केस रजिस्टर हो चुका है उस इशू तो एक फ्रैश केस रजिस्टर किया जड़ा करना बनता नहीं
एंड उहदे बाद जिहड़े ग्राउंडस ते मंगिया सी ओह इस केस नाल संबंधित नहीं सी, पर फिर भी अदालत ने दो दिन दिता। अज भी मैं जज साहब दे नोटिस लिया कि पहले जज ने दो दिन का दिता जिहड़ा देना बनता नहीं सी, ते अज भी उही मुड़ के ही जी असी ओह गैंगस्टर बारे पता करना, मतलब बेबुनियाद बेमतलब अज कोर्ट ने उहनूं जुडिशियल दिता। इह जिहड़ी पुलिस महकमे की वधीकी है, इस किस्म के परचे रजिस्टर नहीं करने चाहिए। जुडिशियल रिमांड गया जी 14 दिन का, 14 दिन का ही होंगे। इस तो पहले 2 दिन का गया पुलिस रिमांड। तुम पुराने केस की गल कर रहे हो, जो मोहाली वाले केस की गल कर रहे हो, लेकिन जो वे वे एस पी SSP लैवल होंगे ने ऑफिस इनवैसिगेशन करते हैं, फिर मुड़ दोबारा 1 अप्रैल में परचा दर्ज क्यों हो 384, 500, 120 इलीगल दुरवरतों कानून की होर के की है। देखो जब एक केस रजिस्टर दुरवरतों कौन कर रहे हैं जी, PPS ऑफिसर के IPS ऑफिसर, वो बेचारे ने की करना है। ये पोलिटिकल मसला है, इस मसले दे विच बहुत बड़ा आम आदमी पार्टी का लीडर है जिहड़ा पिछे है, जिन्हों कहा जाता है कि पंजाब नूं कंट्रोल करता है, तो हुण उन्हें पंजाब तो पिछे किया होया, उस लीडर का हाथ है, उसका रोल है जो मैंने दस्या गया। तो यह तो हो गया जी 1 अप्रैल मसला PS मॉल्टन वाला, जिहड़ा 8 अप्रैल का आर्म सिमुलेशन एक्ट विच सैक्शन 30 के अंडर असले वाला होया, उहदे विच लीगल या इलीगल असले किन्ने कि ने? ना कोई इलीगल है, लीगल असला जिस असले दी टाइम सिर रिन्यू नहीं कराया। ए नवंबर 21 तो बाद कहिंदा रिन्यू नहीं होया, ना 12 बोर दी राइफल, ना 32 बोर दा रिवाल्वर, ना 30 बोर वाली नरेकी है कोई। इहदे देखो इहदे पिछे क्रिमिनल इंटेंट तां कोई नहीं ना हैगी, कोई मोटिव नहीं है। उहने रिन्यू कराना भुल गया, नहीं भुल गया उह दसूगा, रिन्यू हो जाऊगा, नहीं रिन्यू करना उह नहीं करनगे, उहदी अपील प्रोवाइडेड है, रिट प्रोवाइडेड है, अपने कोर्स ऑफ लॉ लूगा। ये भी एक किन्ने केस यह जे रजिस्टर हुए अज तक कदे सुने है? तो कितने कितने जी तिकड़ी है ना जी, राजबीर कौर उर्फ जसनीत इंस्टाग्रामर, गुरबीर गरचा, सर्वोत्तम सिंह लक्की संधु, ये तिकड़ी अज भी कन्फ्यूजन वाली बनी हुई है। चलो जे तुसी जरा कर लो डाइसेक्शन कर लो, तुसी देख लो। ठीक है जी, थैंक यू।